अपराजिता में अच्छी प्लॉटिंग के लिए 4-5 घंटे की धूप में रखें। मॉर्निंग में भरपूर पानी दें। ये देखिए, सुबह पूजा के लिए तोड़ने के बाद काफी फूल अभी भी बचे पुराने फूलों को सीड्स बनने से पहले ही तोड़ लें और अगर फलियां बन जाती हैं तो इन्हें सूखने से पहले तोड़